एक ट्रेन जा रही थी। अचानक ट्रेन के ड्राइवर ने देखा रास्ते में एक गाय को दो शेर खाने की कोशिश कर रहे हैं। उसने ट्रेन रोकी और उस गाय को बचा लिया। कुछ दिनों बाद ट्रेन फिर से आने वाली थी। गाय ने देखा रेलवे ट्रैक पर कुछ गड़बड़ है। उसने भागकर ट्रेन को रोका और ड्राइवर को सारी बात बताई। ट्रेन का ड्राइवर ट्रेन से उतरकर उस गाय को गले लगाकर रोने लगा। उसने बोला, इस गाय ने सभी यात्रियों की जान बचा ली है, इसलिए इसके लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है। सब्सक्राइब अवर चैनल द पावर। धन्यवाद।